जंगल के एक कोने में एक छोटा सफेद खरगोश रोज सैर पर निकलता था। एक दिन उसे एक चमचमाता गड्ढा दिखा जो बहुत ही अजीब लग रहा था। उसने झांक कर देखा तो अंदर कुछ चमक रहा था। जिज्ञासा में वह और पास गया। जैसे ही उसने सिर झुकाया, अचानक गड्ढे से तेज हवा निकली और उसके कान खड़े हो गए। डरकर वह उछल पड़ा। तभी गड्ढे से फूस जैसी आवाज आई। उसने मुड़कर देखा तो एक छोटा कछुआ अपनी खोल से बाहर आ रहा था। गड्ढा असल में कछुए की खोल थी और आवाज थी उसके खर्राटों की। खरगोश हंस पड़ा। कभी कभी डर भी मजेदार होता है। चैनल को सब्सक्राइब कर दे प्लीज।